तो सर्वाइकल की दिक्कत थी, यहाँ पे ऐसा लगता था कुछ चल रहा है मेरे गर्दन में, गर्दन में टिंगलिंग होती थी, सोया भी नहीं जाता होगा, कोई नींद भी नहीं आती होगी, ठीक है। और हमने पहला सेशन आपको दिया है, तो आपको कैसा लगा है पहले सेशन? बहुत आराम मिला है मुझे, इतनी जो है आराम, काफ़ी टाइम से बहुत दिक्कत थी, अब जाके आज जो है अब आपकी पूरी बॉडी आज खुली है, बिल्कुल पूरी बॉडी आपकी आपने खोली है, तो बहुत आराम लग रहा है आपको। जैसे और लोगों की समस्या है, साइड का की दिक्कत है, बैक पेन की दिक्कत है, आप उनके बारे में क्या कहना चाहेंगे? उनके बारे में यही कहेंगे यहाँ पे विजिट करें और सर से मुलाकात करें जी, और जो है इलाज कराएं। अब गर्दन घुमा के देखिए अपनी, कोई दिक्कत तो नहीं आ रही आपको? दिक्कत नहीं, कोई दिक्कत नहीं आ रही, ठीक है, ठीक है सर।